Let's look at one problem which will be applicable for your examinations for November 2018. This is a problem which consists of taxation of an individual who has foreign income in the nature of income from house property, profits and gains of business and profession, capital gains, has similar incomes in India, and then you have to calculate the foreign tax credit. It's a quite a comprehensive question. It will take some time before you can actually complete it. You'll have to be patient and very, very careful in terms of handling this question. It is doable, definitely doable, because there are three or four concepts that have been clubbed together. But given the numbers, it's worth a try. So let's look at this problem from that perspective. Mr. Aman completed 56th birthday on 10th August 2018. He is a tax resident of India and lives in New Delhi. So there is an individual who is a tax resident of India. Then where he lives or doesn't live doesn't make a difference. But the important point is he is a tax resident of India. And he's completed 56th year on 10th August 2018. So the purpose of this is to see whether this person is a senior citizen or a very senior citizen, because that will make a difference to his tax rate. He has earned income from India. Iski kuch income hai jo India se hai, and from two foreign countries, country X and country Y, during financial year 17-18. So he has foreign income. He has Indian income. Both of them are there. Foreign income is again from two countries, country X and country Y. India does not have a DTAA. DTAA is Double Taxation Avoidance Agreement or a tax treaty with either of these two countries. What this means is if there is no DTA or treaty, jo taxation hai, wo kaise hoga? The provisions of Income Tax Act 1961 will apply. The details of income earned from country X and country Y are given as under. In dono countries se kitne kitne income usko earn hui hai, uski detail puri yahan par aapko di hui hai. Net taxable rental income from office lease given to foreign residents. जो भी इनका एक ऑफिस था फॉरेन में, वो इन्होंने किसी फॉरेनर को लीज पर दिया हुआ था, और उससे जो नेट टैक्सेबल इनकम है, मतलब जो खर्चा करने के बाद जो इनकी नेट टैक्सेबल इनकम बची है रेंटल की, वो 5 लाख है कंट्री एक्स से और 7,50,000 है कंट्री वाई से. ये कहां पर टैक्स होगी? हाउस प्रॉपर्टी पर. लॉस फ्रॉम LLP बेस्ड ओवरसीज विच आर नॉट टैक्स रेजिडेंट ऑफ इंडिया. इनकी एक LLP है कंट्री एक्स में भी कंट्री वाई में भी. इंसिडेंटली दोनों में लॉस हुआ है, और लॉस कितना है? 2,50,000 एक्स का और 3,75,000 वाई का. अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट चीज़ हमें नोट करनी चाहिए कि जब एक रेजिडेंट की इंडियन LLP में इन्वेस्टमेंट है तो शेयर जो होता है LLP की इनकम का वो एग्जेम्प्ट होता है, बट फॉरन LLP के केस में वो क्लॉज नहीं लगता. विच मीन्स कि अगर फॉरेन LLP से इनकम होगी वो इसके हाथ में टैक्सेबल होगी. अगर इनकम टैक्सेबल है तो कॉरेस्पॉन्डिंग प्रोविजन ये है कि जो उसका लॉस है वो भी आप सेट ऑफ कर सकते हैं दूसरी इनकम से. इनकम फ्रॉम बिजनेस एंड प्रोफेशन कैरिड आउट आउटसाइड इंडिया कैन बी सेट ऑफ अगेंस्ट द लॉस फ्रॉम LLP ओनली इन कंट्री वाई. अब इसका मतलब क्या हुआ? जो मैंने आपसे ये चीज़ बताई थी कि जो लॉस है ये सेट ऑफ हो सकता है, वो किसके हिसाब से हो सकता है? ये हो सकता है इंडियन टैक्स लॉ के हिसाब से. क्यों? क्योंकि इंडिया में LLP की इनकम टैक्सेबल है, तो अगर इनकम टैक्सेबल है तो लॉस भी सेट ऑफ होगा. बट वो हमें ये बता रहे हैं कि जहाँ तक बात फॉरेन कंट्रीज के लॉ की है, वहाँ पर ये जो सेट ऑफ है इस लॉस का, LLP का जो लॉस है वो बिजनेस इनकम से, दोनों ही बिजनेस में टैक्सेबल होंगे, इनकम फ्रॉम बिजनेस में. लेकिन ये सेट ऑफ जो है वो कंट्री वाई में तो अलाउड है, एक्स में ये सेट ऑफ अलाउड नहीं है. मतलब अगर मैं एक्स की कंट्री की इसकी टैक्सेबल इनकम कैलकुलेट करूं तो वहां ये टोटल अमाउंट टैक्सेबल होगा, ये इसके साथ सेट ऑफ नहीं होगा.
Short-term capital gain from sale of land as on December 1, 2017. X में कुछ नहीं है, Y में 37,50,000 का है. Foreign agricultural income exempt from tax under local laws of country X. Country X में ये जो 3 lakh की income है, ये exempt है tax से. लेकिन कंट्री वाई के बारे में हमें कुछ नहीं दिया, तो इसलिए हम मान लेंगे कि ये टैक्सेबल है कंट्री वाई में. बट वहाँ पर एग्जेम्प्ट है, उसका यहाँ पर इंडिया में क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? देखिए, एक बेसिक प्रिंसिपल है कि आपको हमेशा एक्ट या ट्रीटी जिसका प्रोविजन बेनिफिशियल हो वो अप्लाई करना होता है. अब इस केस में ट्रीटी का प्रोविजन तो है नहीं, एक्ट में क्या होगा, क्या ये इनकम टैक्सेबल है? इंडियन एग्रीकल्चरल इनकम तो एग्जेम्प्ट होती है सेक्शन 10 में, लेकिन फॉरेन एग्रीकल्चरल इनकम जो है, अगर हम एक्ट के प्रोविजन देखें तो वो टैक्सेबल है. अब सिर्फ इसलिए कि कंट्री एक्स में ये इनकम एग्जेम्प्ट है, क्या इंडिया अपना राइट दे देगा कि मैं भी इसको टैक्स नहीं करता? आंसर है नो. चाहे फॉरेन कंट्री में एग्जेम्प्ट हो या नहीं हो, अगर इंडिया के लॉ के हिसाब से ये इनकम टैक्सेबल है तो इसके ऊपर इंडिया में टैक्स लगेगा, प्रोवाइडेड, ये पॉइंट आप बहुत ध्यान से सुनिए, प्रोवाइडेड ट्रीटी में ये इनकम इंडिया में एग्जेम्प्ट नहीं होनी चाहिए. इस केस में क्योंकि ट्रीटी नहीं है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये फॉरेन एग्रीकल्चरल इनकम टैक्सेबल है. अगर इंडिया की और कंट्री एक्स की ट्रीटी होती जहाँ पर ये इनकम सिर्फ कंट्री एक्स में टैक्सेबल होती, उस केस में इंडिया में इसके ऊपर टैक्स नहीं लगता. डिटेल ऑफ इनकम अर्नड इन इंडिया आर गिवन एज अंडर. इंडिया में क्या इनकम है, आपकी प्रोफेशन से इनकम है 3,75,000 की. लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन ऑन सेल ऑफ रेजिडेंशियल हाउस ऑन February 1, 2018 1,12,50,000 के लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है. एग्रीकल्चरल इनकम फॉर इंडियन टैक्स पर्पज. अब एग्रीकल्चरल इनकम तो जनरली क्या होती है, एग्जेम्प्ट होती है, बट इसका इम्पोर्टेंस क्या है, जब हम टैक्स कैलकुलेट करते हैं तो टैक्स स्लैब के लिए हम इस इनकम को इंक्लूड कर लेते. सो डिटेल्स ऑफ इनकम अर्नड इन इंडिया हम लोगों ने अभी देख लिया. मिस्टर अमन हैज मेड फॉलोइंग इन्वेस्टमेंट्स ड्यूरिंग प्रीवियस ईयर 17-18. रेजिडेंशियल हाउस में जो इन्वेस्टमेंट है वो 92,50,000 का है. कैपिटल गेन था 1,12,00,000 का. 9,250 का इन्होंने इन्वेस्टमेंट कर दिया और हमें क्या बताया है, दिस इज एलिजिबल फॉर एग्जेम्पशन अंडर रेलेवेंट सेक्शन एज री इन्वेस्टमेंट. और ATC में जो डिडक्शन है उसकी 1,50,000 की है. स्ट्रक्चर ऑफ इनकम टैक्स रेट इन फॉरेन कंट्रीज आर गिवन एज अंडर 0 to 5 lakh nil, 5 to 10 lakh 10%, अबव 10 lakh 20%. अब आप सोच रहे होंगे कि इस टैक्स रेट का इम्पोर्टेंस क्या है, तो मुझे तो इनकम टैक्स एक्ट में कैलकुलेट करना है, बाहर के टैक्स रेट का मुझे क्या लेना देना. इसका आंसर आपको मिलेगा फॉरेन टैक्स क्रेडिट के प्रोविजन से. अगर इंडिया का कोई रेजिडेंट है जो किसी फॉरेन कंट्री से इनकम अर्न करता है जिसके ऊपर इंडिया में टैक्स पेएबल है और इस कंट्री में भी वो इनकम टैक्स हुई है, तो इंडिया क्रेडिट देता है यूनिलैटरल क्रेडिट करके. क्योंकि ट्रीटी नहीं है तो ट्रीटी में क्रेडिट नहीं मिलेगा, यूनिलैटरल क्रेडिट मिलेगा इनकम टैक्स एक्ट के अंडर में. और वो यूनिलैटरल क्रेडिट कितना होता है, इंडियन टैक्स रेट एज एन एवरेज इंडियन टैक्स रेट और द फॉरेन टैक्स रेट, द एवरेज फॉरेन टैक्स रेट विच एवर इज लोअर. सो वी विल अकॉर्डिंगली कैलकुलेट दीज टू एंड बेस्ड ऑन दैट वी विल आइडेंटिफाई कि अगर मेरी इनकम टैक्स लाइबिलिटी इंडिया की निकल गई तो मुझे फॉरेन टैक्स क्रेडिट कितना मिलेगा. उस कैलकुलेशन के लिए ये रेट्स वगैरह जो है वो इम्पॉर्टेंट है. तो चलिए अब इस प्रॉब्लम का हम सोल्यूशन देखते हैं. सो लेट अस लुक एट द सॉल्यूशन. फर्स्ट थिंग इज कि इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी. नाउ द नेट टैक्सेबल रेंटल इनकम जो आपको दी हुई है ऑफिस लीज से फॉरेन कंट्री की, वो कितनी थी, 5 lakh कंट्री एक्स की और 7,50,000 कंट्री वाई की. हम ये जानते हैं कि अगर इंडिया में ये प्रॉपर्टी इंडिया में सिचुएटेड होती तो इसके ऊपर आपको 30% डिडक्शन मिलता सेक्शन 24A में. अब क्योंकि ये इनकम इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से टैक्सेबल है तो 30% जो रेंटल इनकम का है वो हमें डिडक्शन इस केस में भी मिलेगा. तो 5 lakh का 30% 1,50,000 हो गया, 3,50,000 टैक्सेबल इनकम हो गई
इस हाउस प्रॉपर्टी की जो कंट्री एक्स में सिचुएटेड है। सिमिलरली कंट्री वाई में जो प्रॉपर्टी सिचुएटेड है, 7,50,000 का 30% जब आप डिडक्शन लेंगे तो 5,25,000 आपकी टैक्सेबल वैल्यू आ जाएगी हाउस प्रॉपर्टी की। वेन यू एड दीज टू यू गेट 8,75,000। अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहता हूँ जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। जब हम क्वेश्चन पढ़ रहे थे तो उस पॉइंट इन टाइम पे एक इन्फॉर्मेशन हमें दी थी, विच वॉज कि द नेट टैक्सेबल इनकम इज 5 लाख, राइट, एंड दिस इज 7,50,000। हमने यहाँ पर कोई भी डिडक्शन वगैरह उस कंट्री में मिलेगी या नहीं मिलेगी हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, लेकिन क्योंकि आप जो कैलकुलेशन है वो इनकम टैक्स एक्ट पे कर रहे हैं तो आपको 30% का डिडक्शन यहाँ पर देना पड़ेगा। लेट अस गो टू इनकम फ्रॉम प्रॉफिट्स एंड गेन्स ऑफ बिजनेस एंड प्रोफेशन। सबसे पहली चीज़ है जो आपका LLP का लॉस है, ये फॉरेन LLP है तो ये इनकम इंडिया में टैक्सेबल होती है अगर इनकम होती, तो इसीलिए जो इसका लॉस है वो आपका दोनों LLPs का यहाँ पर आ जाएगा। जो इनकम है बिजनेस और प्रोफेशन से विच हैज़ बीन कैरिड आउट आउटसाइड इंडिया, वो कंट्री एक्स की है आपकी 5,50,000, कंट्री वाई की है 8,25,000। अब यहाँ पर एक पॉइंट जो नोट करने वाला है वो ये है कि हमें क्वेश्चन में बताया गया था कि जहाँ तक बात इनकम फ्रॉम बिजनेस एंड प्रोफेशन की है, जो ये इनकम है कैन बी सेट ऑफ अगेंस्ट लॉस फ्रॉम LLP ओनली इन कंट्री वाई। कंट्री वाई के लॉ ये अलाउ करते हैं कि जब आप कैलकुलेशन करें अपने बिजनेस प्रॉफिट की तो आप इस लॉस को सेट ऑफ कर लें इससे, लेकिन कंट्री एक्स के लॉ में, उस कंट्री के लॉ में ये सेट ऑफ अलाउड नहीं है। अब क्वेश्चन ये, क्या ये सेट ऑफ इंडिया में अलाउ होगा? हमें ये नहीं बताया गया कि इसका रीज़न क्या है, बट एट अ जनरल लेवल अगर कोई इनकम इंडिया में टैक्सेबल है तो उसका लॉस जो है वो भी अलाउ होगा आपको सेट ऑफ के लिए। क्योंकि इस LLP की इनकम इंडिया में टैक्सेबल है तो इसका जो लॉस है वो भी आपको अलाउ होगा सेट ऑफ के लिए या कैरी फॉरवर्ड के लिए, इवन दो इट इज़ नॉट अलाउड इन कंट्री एक्स। तो जब मैं अपनी कैलकुलेशन करूँगा PGBP की तो मैं क्या करूँगा, मैं इन दोनों को आपस में सेट ऑफ कर दूंगा। कंट्री एक्स के लॉस के हिसाब से ये सेट ऑफ अलाउड नहीं है, बट क्योंकि इंडिया में सेट ऑफ अलाउड है, why? Because this income is taxable in India, therefore I will set it off. इन दोनों का टोटल मेरा 7,50,000 आ गया। मेरे पास जो इनकम फ्रॉम प्रोफेशन है, जो इंडिया में प्रोफेशन में कैरी आउट कर रहा हूँ, उसकी प्रोफेशन की इनकम है 3,75,000, तो मेरी टोटल इनकम जो है PGBP में 11,25,000 हो जाएगी। अब आते हैं कैपिटल गेन्स पे। कैपिटल गेन जो है, जहाँ तक बात ओवरसीज कंपनी की है, ओवरसीज कंट्री में मेरे पास सिर्फ कंट्री वाई में कैपिटल गेन है, वो मैंने यहाँ पे कैलकुलेट कर दिया, राइट। बट इसके अलावा मेरे पास एक घर था इंडिया में जो मैंने बेचा है। एक्चुअली ये हमने खाली रेफरेंस पर्पस के लिए यहाँ पर डाल दिया, ये कंट्री वाई की कैलकुलेशन नहीं है। आप चाहें तो इन दोनों को हटा कर यहाँ पर लिख सकते हैं। तो 1,12,50,000 का मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन था सेल ऑफ प्रॉपर्टी से। बट मुझे ये भी बताया गया कि मेरा एक इन्वेस्टमेंट है रेजिडेंशियल हाउस में। फिर रिमेंबर सेक्शन 54 के कुछ क्लॉजेज है जहां अगर आप कुछ पर्टिकुलर री इन्वेस्टमेंट करते तो आपको एग्जेम्पशन मिलती है। मुझे क्वेश्चन में ये बताया गया है कि जो मेरा इन्वेस्टमेंट है रेजिडेंशियल हाउस में, मुझे उसकी एलिजिबिलिटी है डिडक्शन क्लेम करने की अगेंस्ट द लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। तो मैं जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है मेरा 1,12,50,000 का, 50,000 का, उसमें से ये कम कर दूंगा, राइट। ये कम करने के बाद मेरे पास 20 लाख के आसपास का ये प्रॉफिट बचता है, प्लस 57,50,000 मेरा टोटल कैपिटल गेन टैक्सेबल है। अब फॉरेन एग्रीकल्चरल इनकम, मुझे एक फॉरेन एग्रीकल्चरल इनकम बताई गई कि मेरी कंट्री एक्स में 3 लाख की है, कंट्री वाई में 4,50,000 की है। ये भी बताया गया है कि जो ये इनकम है इट इज़ एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स अंडर द लोकल लॉज ऑफ कंट्री एक्स। कंट्री एक्स के लॉ के हिसाब से ये इनकम एग्जेम्प्ट है, लेकिन एग्जेम्प्शन तो उस कंट्री में है। इंडिया में जो एग्जेम्प्ट होती है वो क्या होती है, इंडियन एग्रीकल्चरल इनकम। यानी ये फॉरेन एग्रीकल्चरल इनकम जो है ये इंडिया में तो टैक्सेबल होगी, तो
तो कंट्री एक्स में एग्जेम्प्ट है या नहीं उसका यहाँ पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, इंडिया में तो पूरी की पूरी टैक्सेबल है, यहाँ पर एग्जेम्प्ट नहीं है तो इसलिए मैंने कुछ एग्जेम्पशन क्लेम नहीं की। तो फॉरेन टैक्सेबल इनकम जो मेरी एग्रीकल्चरल इनकम आएगी वो 3 लाख आएगी कंट्री एक्स की और 4,50,000 कंट्री वाई की, टोटल हो गया मेरा 7,50,000। इंडियन एग्रीकल्चरल इनकम जो है वो एग्जेम्प्ट है तो मैंने 8 लाख यहाँ लिया, 8 लाख की एग्जेम्पशन दी, इन तीनों का टोटल मेरा 7,50,000 का आ गया। लेकिन इस इंडियन एग्रीकल्चरल इनकम के लिए आपको याद रखना पड़ेगा कि जब आप टैक्स की कैलकुलेशन करेंगे तो इसको स्लैब रेट कंसिडर करने के लिए हम कंसिडर करेंगे। इन सबका टोटल करने के बाद मेरी ग्रॉस टोटल इनकम है 85 लाख। मेरे पास 1,50,000 की डिडक्शन अवेलेबल थी ATC में तो मेरी टैक्सेबल इनकम आ गई 83,50,000। सो नाउ लेट अस लुक एट व्हाट विल बी द टैक्स लाइबिलिटी ऑन सच कॉम्पिटिशन। माई टोटल इनकम वॉज 83,50,000, आउट ऑफ विच 20 लाख वॉज लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। सो 20 लाख के ऊपर तो हमने स्ट्रेट अवे 20%, 4 लाख का हमारा टैक्स रेट निकल गया। अब जो बैलेंस इनकम है विच इज 83,50,000 माइनस 20 लाख इज समथिंग विच इज चार्जेबल टू टैक्स एट नॉर्मल रेट। बट क्योंकि इस केस में हमारी एग्रीकल्चरल इनकम भी है, एंड व्हेन आई से एग्रीकल्चरल इनकम इट इज द इंडियन एग्रीकल्चरल इनकम, क्योंकि दूसरे वाली जो है वो तो वैसे ही पूरी की पूरी टैक्सेबल है और ऑलरेडी इस अमाउंट में इंक्लूडेड है, इसको हम ऐड करेंगे इस फिगर में ताकि हम स्लैब रेट लगा सकें। तो 71,50,000 के ऊपर हम लोग टैक्स निकालेंगे विच कम्स टू 19,57,500। जो एग्रीकल्चरल इनकम है 8 लाख प्लस बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है 2,50,000 विच कम्स टू 10,50,000, ये हम इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे जो इसका टैक्स ड्यू होगा। सो दैट कम्स टू 1,27,500। इफ़ आई डू द एडिशन ऑफ ऑल दीज थ्री इट कम्स टू 22,30,000। इसके ऊपर सरचार्ज, बिकॉज इनकम इज अबव 50 लाख इट इज़ गोइंग टू बी एट 10%, 2,23,000। इन दोनों का जो टोटल है उसके ऊपर एजुकेशन सेस और सीनियर हायर एजुकेशन सेस लगाने के बाद टोटल टैक्स मेरा होगा 25,26,590। तो जो एवरेज इंडियन टैक्स रेट है वो मेरा कितना निकलेगा, 25,26,590 डिवाइडेड बाय द टैक्सेबल इनकम विच इज 83,50,000 इनटू 100 और 30.26%। जैसा मैंने आपसे शुरू में कहा था इसका इम्पोर्टेंस क्या है, द डबल टैक्स क्रेडिट इज अलाउड फॉर एवरेज इंडियन टैक्स रेट और द फॉरेन टैक्स रेट विच एवर इज लोअर यूनिलैटरल रिलीफ के लिए। अब डबल टैक्सेशन रिलीफ कितनी मिलेगी, इंडिया के हिसाब से तो टोटल टैक्स मेरा ये आ गया लेकिन फॉरेन टैक्स रिलीफ मुझे कितनी मिलेगी, दैट इज समथिंग विच आई नीड टू कैलकुलेट। नाउ फॉर दैट लेट अस गो एंड कैलकुलेट व्हाट विल बी द टैक्स लायबिलिटी इन ईच ऑफ दीज टू कंट्रीज। जहां तक बात कंट्री एक्स की है या कंट्री वाई की है, इनकी रेंटल इनकम जो थी उस कंट्री में, अब मुझे एवरेज टैक्स रेट निकालना है कहाँ का, कंट्री एक्स का। उसके लिए मुझे क्या चाहिए, कंट्री एक्स की टैक्सेबल इनकम चाहिए और वहाँ का टैक्स चाहिए। टैक्स कैसे निकालूंगा मैं, मेरे को रेट दिए हुए हैं ऑलरेडी कि कितना रेट है टैक्स का कंट्री एक्स और कंट्री वाई का, वहाँ की टैक्सेबल इनकम कैसे निकालूंगा मैं, उस इन्फॉर्मेशन के भरोसे जो मुझे वहाँ पर दी हुई है। सो फाइव, जहाँ तक मेरी बात रेंटल इनकम की थी जो टैक्सेबल थी वो 5 लाख थी कंट्री एक्स में, 750 थी कंट्री वाई में। लॉस फ्रॉम LLP बेस्ड ओवरसीज, अब LLP का जो लॉस है, इफ़ यू रिमेंबर हमें यह बताया गया था कि ये जो लॉस है ये कंट्री एक्स में सेट ऑफ नहीं होगा, सिर्फ कंट्री वाई में सेट ऑफ होगा। तो टैक्सेबल इनकम कैलकुलेट करने के लिए इस लॉस में यहाँ पर सेट ऑफ कर दूंगा, कंट्री एक्स में क्योंकि सेट ऑफ अलाउड नहीं है तो हम लोग नहीं करेंगे। इनकम फ्रॉम बिजनेस एंड प्रोफेशन कैरिड आउटसाइड इंडिया, ये 5,50,000 और 8,25,000 इनकम थी। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन वहाँ टैक्सेबल था 37,50,000। फॉरेन एग्रीकल्चरल इनकम, अब ये जो फॉरेन एग्रीकल्चरल इनकम थी इसके बारे में मैं क्या कहा था कि ये एग्जेम्प्ट है कंट्री एक्स में, तो कंट्री एक्स में तो हमने इसको जीरो ले लिया और कंट्री वाई में क्योंकि ये टैक्सेबल है तो हमने 4,50,000 पूरा का पूरा ले लिया। ये प्रोविजंस अप्लाई करके मैंने टैक्सेबल इनकम निकाली कंट्री एक्स की और कंट्री वाई की। अब टैक्स रेट में मेरे 10,50,000 पे स्लैब रेट मेरे क्या थे, 0 to 5 लाख 0%, तो दोनों ही एग्जेम्प्ट कर दिए मैंने।
5 लाख टू 10 लाख 10%, दोनों 10 लाख से ऊपर है तो दोनों में 50,000 का टैक्स आ गया, और जो अबव 10 लाख है इस केस में कितना है 50,000, इस केस में 44 लाख, दोनों के ऊपर मैंने 20% टैक्स रेट लगा दिया, राइट। यहाँ मेरी इनकम आई कितनी 60,000, सॉरी यहाँ पर मेरा टैक्स आया 60,000, यहाँ टैक्स है 9,30,000। एवरेज टैक्स रेट कितना हुआ 60,000 डिवाइडेड बाय 10,50,000 इंटू 100, 5.71%। यहाँ कितना हुआ 17.22, कैसे 9,30,000 डिवाइड बाय 54 लाख। नाउ व्हाट इज द इनकम व्हिच हैज बीन टैक्स्ड ट्वाइस। रिलीफ मेरा कितना होता है इंडियन टैक्स रेट और फॉरेन टैक्स रेट विच एवर इज लोअर, एंड दिस हैज़ टू बी अप्लाइड टू व्हाट, इट हैज़ टू बी अप्लाइड टू द डबली टैक्स इनकम। तो जहाँ तक बात मेरी हाउस प्रॉपर्टी की है इसमें 3,50,000, यहाँ 5,25,000। अब एक चीज़ आपको मैं यहाँ दिखाता हूँ, इस कंट्री में टैक्स कितनी इनकम पे लगा 5 लाख और 7,50,000, बट मैंने जो डबली टैक्स इनकम ली है वो ली है 3,50,000 और 5,25। क्यों? क्योंकि जब मैं इंडिया की बात करता हूँ तो इंडिया में मेरा जो टैक्स मैंने हाउस प्रॉपर्टी का कैलकुलेट किया था वो किया था 3,50,000 पे और 5,25,000 पे, यानी ये इनकम थी जिसके ऊपर दो बार टैक्स लगा है, तो रिलीफ भी आपको इसी इनकम के ऊपर मिलेगा, राइट। तो आपका 3,50,000 ये आ गया, 5,25 ये आ गया। सिमिलरली इनकम अंडर द हेड प्रॉफिट्स एंड गेन्स ऑफ बिजनेस एंड प्रोफेशन 3 लाख और 4,50,000। अब आप ये देखिएगा कि यहाँ पर जो भी नंबर मैं ले रहा हूँ वो कौन से हैं जो इंडियन टैक्स कॉम्पिटिशन में है, क्योंकि अगर इंडिया में दोबारा टैक्स लगा है उस इनकम के ऊपर तभी आपको रिलीफ मिलेगा, अगर इंडिया ने टैक्स नहीं लगाया है तो रिलीफ नहीं मिलेगा। सिमिलरली शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 37,50,000 टैक्सेबल है, फॉरन एग्रीकल्चरल इनकम। नाउ हियर वन इंटरेस्टिंग थिंग यू शुड नोटिस कि कंट्री एक्स में 3 लाख की जो इनकम थी ये एग्जेम्प्ट थी, इफ यू लुक एट, बट इस इनकम के ऊपर मैंने इंडिया में टैक्स पे किया है 3 लाख के ऊपर, राइट। क्योंकि मैंने इसके ऊपर इंडिया में टैक्स पे किया है ये दोनों इनकम में डबली टैक्स इनकम में ले रहा हूँ। अगर फॉरेन कंट्री में कोई इनकम एग्जेम्प्ट होती है हम ये मानते हैं कि वो भी डबली टैक्स्ड है, अगर वहाँ एग्जेम्प्ट है और इंडिया में आप टैक्स पे करें तो एक तरह से वो डबली टैक्स्ड इनकम होगी, राइट। इन तीनों का टोटल 9,50,000, इन तीनों का चारों का टोटल 51,75,000। रिलीफ कितने की मिलेगी मुझे एट द इंडियन टैक्स रेट और फॉरेन टैक्स रेट विच एवर इज लोअर। इंडिया का टैक्स रेट मेरा कितना था 30.26%, फॉरेन कंट्री का टैक्स रेट कितना था मेरा 5.71 और 17.22, दोनों में लोअर कौन सा हुआ ये। तो हम डबली टैक्स्ड इनकम के ऊपर जो मेरी 9,50,000 की है उसके ऊपर लगाएंगे 5.71% का रेट, तो मेरा अमाउंट आएगा 54,826, और जो डबली टैक्स्ड इनकम है कंट्री वाई की उसके ऊपर हम 17.22% का रेट लगाएंगे तो मेरी रिलीफ होगी 891,250 की। इन दोनों का टोटल मेरा आता है 9,45,536 का। इतनी रिलीफ मैं क्लेम कर लूँगा फ्रॉम द टैक्स दैट हैज़ टू बी पेड इन इंडिया। सो 2526 माइनस दिस रिलीफ 1581 इज द अमाउंट ऑफ रिलीफ दैट विल दैट इज द अमाउंट ऑफ टैक्स सॉरी दैट आई हैव टू पे। अगर मैं इस पूरे क्वेश्चन को क्रक्स में डालना चाहूँ तो पहली चीज़ क्या है, आप ये देखिए आपकी फॉरेन इनकम जो है वो इंडिया में क्या किस हिसाब से टैक्सेबल है, आप इंडिया की उसकी टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट कर लीजिए, जो भी टैक्स लाइबिलिटी आती है आप निकाल लीजिए। फिर आप देखिए कि इंडिया में ये कैलकुलेट करने के बाद एवरेज टैक्स रेट क्या है, आप ये देखिए कि फॉरेन कंट्री में फॉरेन कंट्रीज के लॉ के हिसाब से अगर इसके ऊपर टैक्स कैलकुलेट करते हैं तो वहाँ का एवरेज टैक्स रेट क्या है। मुझे इन दोनों का जो लोअर होगा वो रिलीफ मिलेगा, और वो किसके ऊपर लगेगा, ना फॉरेन इनकम के ऊपर ना इंडियन इनकम के ऊपर, उस इनकम के ऊपर जो डबल टैक्स सफ़र कर रही है। उस रिलीफ को जब मैं इंडियन टैक्स से माइनस करूँगा, इंडियन टैक्स लाइबिलिटी से, तो मेरा टैक्स पेबल आ जाएगा।
I know it is a little complicated, but if you will look at it with peaceful mind, you will get it. If there are any problems that you face, you can drop a comment here, or you can also write back to us.